आज हम एक टॉय गन लेके आ रहे हैं। हमारी टॉय गन का नाम है 00A7। ये 6 साल के बच्चों के लिए है। आपको भी इसकी तस्वीर दिखाते हैं। ये देखिए, बढ़िया शानदार माहौल से लाए हैं। प्लीज शादी जी अब इसको उठाने वाले हैं। प्लीज शादी जी से उठाइए। ये देखिए, ये इनकी हाइट जितनी गन है। ये 6 साल के बच्चों के लिए है। अब हम आपको इसको शूट करके दिखाने वाले हैं। मैं शूट शरीर नहीं, अब हम इसको शूट करेंगे। इधर रख। देखिए, इधर पड़ के रखिए। देखिए, आपने अभी देखा, इसमें 10 गोलियां पड़ती हैं। इसमें हमें 20 गोलियां मिलती हैं। अगर आपको इसको खरीदना है तो आपको हमारे यहाँ पे बहुत बड़ी दुकान पे जाना है। एक डब्बे में मिलती है ये 10 गोलियां रिलोड होती है। अब आपको हम इसमें रिलोड करके दिखाते हैं। ये देखिए, यहाँ पे एक एरो बना हुआ है, उसकी तरफ हमने ये वाला चीज ऐसे डालनी है। अभी आपको डाल के दिखाते हैं। इसमें पूरी 10 गोलियां आती हैं। आप इसमें जितनी मर्जी गोलियां डाल के इसको रिलोड कर सकते हैं। आपको टोटल 20 गोलियां मिलेंगी इसके साथ। अब देखिए, अब हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए, ये पूरा रिलोड हो चुका है। शरीर दफड़ के रख, बिल्कुल सीधा एकदम बिल्कुल सीधा। ये रही हमारी गन। इसका एरो ऐसे करके ऐसे डालना है। ये हमारी गन अब तैयार है। इसमें लेकिन सेल भी पड़ते हैं। यहाँ पर इसमें 5 सेल पड़ते हैं। ये देखिए, 1 2 3 4 5। इसमें टोटल 5 सेल पड़ते हैं। अगर आपको ये खरीदनी है, प्लीज मुझे कॉल करिए। मेरा नंबर है 8725938501। थैंक यू। सब्सक्राइब, लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब प्लीज।